horror. हेलो दोस्तों, ये खिलौना मेरे हिसाब से बहुत ख़राब खिलौना है। आप अगर इसको परचेस करना चाहेंगे तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ये खिलौना बच्चे के लिए बहुत अच्छा है। मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के चले जाना। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।